आज की वीडियो में मैं आपको एक ऐसी ऐप के बारे में बताने जा रहा हूं जिससे आप बहुत सारे कॉमेडी साउंड इफेक्ट डाउनलोड कर सकते हैं। वीडियो को लाइक करके सेव कर लें और जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। प्ले स्टोर से आपने कॉमेडी साउंड इफेक्ट को डाउनलोड करना है। डाउनलोड करने के बाद आपके पास ऐसा सिनेरियो आएगा। आप यहां पर बहुत सारे साउंड इफेक्ट जो सुन भी सकते हैं और साथ में डाउनलोड भी कर सकते हैं। इनको आप अपनी वीडियो में इस्तेमाल करें बिना किसी कॉपीराइट के। मजा आया।